सर एक काला खट्टा हमारा नया प्रोडक्ट है, एक बार ये टेस्ट कीजिए सर, आप खाइए। वाह वाह। चूंकि हम स्टेज परफॉर्मर है, गले में खराश होती है, खांसी होती है, तो गला साफ करने के लिए मैं हमेशा अपने पास रखता हूँ। अगर आप बोले तो अभी निकाल के बजा सकता हूँ बैग में से। आपको काला खट्टा खाने के बाद कुछ आपकी पुराने यादें बचपन की ताज़े हुई? बचपन में जैसा इमली खाते थे, है ना, खट्टा खाते थे, तो उसका टेस्ट आ रहा है, बहुत अच्छा टेस्ट है।